सर ये मेरा फ्रेंड देखो ना, हर रोज अपनी उंगलियों को खटखटाता रहता है। आपका मतलब ऐसे? तो ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन हमारे पेशेंट्स का होता है कि क्या ये नकलिंग करने से, ये खटखटाने से क्या उनका जोड़ घिस जाएगा? तो उंगली के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे जोड़ रहते हैं। शरीर में कोई भी जोड़ हो उसके अंदर दो हड्डी रहती है और हड्डी के अंदर एक फ्लूइड रहता है जिसको हम लोग साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। अब ये फ्लूइड में एबनॉर्मल मूवमेंट्स की वजह से बबल्स क्रिएट होते हैं और ये बबल्स जब ब्रेक होते हैं तो आवाज करते हैं क्रैकलिंग का। तो इससे लंबे समय में कोई नुकसान नहीं होता, ये करने से जोड़ वगैरह खराब नहीं होता। तो आप अपने फ्रेंड को नकलिंग करने दीजिए।